भैया आप देख सकते हो स्टेशन कितना दूर है और ट्रेन जाके कहाँ पे रुक रही है। लोगों को बहुत परेशानी हो रही है। एक नवादा स्टेशन है, ये प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे जहाँ रुकते हैं। स्टेशन कहाँ पे है? स्टेशन के दूर जाके ट्रेन रुक रहा है। कौन सा नियम है यहाँ नवादा का पता नहीं। स्टेशन से अच्छा खासा दूर जाके ट्रेन रुक रही है और इतना धूप में रुकने का जगह नहीं है, वहाँ पे जाके ट्रेन रुक रही है। तो आदमी को कितना परेशानी हो रही है आप देख सकते हो। देख रहे हो इतना धूप में आदमी को कितना तकलीफ हो रहा है।